भारत में पोल्ट्री फार्मिंग अब केवल पारंपरिक काम नहीं, बल्कि एक हाईटेक बिजनेस बन चुका है, जहां तकनीक और मेहनत मिलकर मोटा मुनाफा दे रही हैं। आज के आधुनिक युग में ऑटोमेटिक फीडिंग सिस्टम और एआई पावर्ड सेंसर्स की मदद से मुर्गियों के दाने, पानी और फार्म के तापमान को सटीक रूप से कंट्रोल किया जा रहा है, जिससे बीमारियों का खतरा कम और पक्षियों की ग्रोथ तेज होती है। सिर्फ 40 से 45 दिनों में तैयार होने वाले ब्रॉयलर और अंडों की बढ़ती डिमांड ने इस सेक्टर को कम समय में लाखों की कमाई का जरिया बना दिया है। अगर आप भी कम जगह में एक सफल और मुनाफे वाला व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं, तो आधुनिक पोल्ट्री फार्मिंग आपके लिए सबसे बेहतरीन विकल्प साबित हो सकती है।